हेलो गाइस, देखिए मैं क्या क्या लाई हूँ आज। ये है चॉकलेट, कॉफ़ी कप, ये है बिस्किट और ये बैंगो चिप्स। अब ये हम सब खोल के आपको दिखाएंगे इसका टेस्ट कैसा है। देखिए आप, इसका टेस्ट बहुत अच्छा है, खाने में बहुत टेस्टी है। देखिए गाइस, आप भी बाज़ार से लाइए और ट्राई करिए। ये देखिए बटर बिस्किट,